बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करनी है तुसी सब खैर खैरियत नाल होसो जी। ते स्टार्ट ही तुआने कहवा ते अनार देख छुड़न। इन्हां दोनों दा आपस विच के लिंक है? इन्हां दोनों दा आपस विच बहुत ज़बरदस्त है, बहुत अच्छा लिंक है। आप में से जिसको भी खांसी की शिकायत होती है, सर्दी आ चुकी है, मौसम काफ़ी चेंज हो चुका है, तो आप क्या करोगे जी, अनार बाहर से लेके आओ। और अब आप लोग कहोगे कि इसका दिमाग ख़राब हो गया है कि एक तो खांसी हो रही है, ऊपर से हमें कह रही है अनार लेके आओ, अनार साफ़ करो और उसको खा लो ताकि अल्लाह ना करे और भी खांसी और भी गला ख़राब हो। मैं बताती हूँ, आप अनार जो है उसको लो अच्छे तरीके से, उसको वॉश करके, और उसको जो है तो आपने क्या करना है, साफ़ कर लेना है, ठीक है। आप जितने अनार लेते हो आपकी मर्ज़ी है, आप एक अनार लेते हो, आप 50 अनार लेते हो, इसकी कोई मतलब वो नहीं है, फ़िक्स क्वांटिटी नहीं है। आपने अनार को साफ़ कर लिया अच्छे तरीके से। अब आप उसका फ्रूट चाट बनाते हो, उसका जूस बनाते हो, जो भी बनाते हो आपकी मर्ज़ी। इस तरह के छिलके जो हैं वो हमें मिल गए हैं, ठीक है। इन छिलकों को आपने क्या करना है कि इनको तरीके से थोड़ा सा साफ़ किसी टिश्यू के साथ, या जो साफ़ सा कोई कपड़ा होता है उसके साथ आप साफ़ कर लो, या उसको वॉश ही कर लो। इन चीज़ों को, अनार के जो छिलके हैं उनको, और ऊपर जाके आप इसको धूप में इसको सुखाने के लिए रख दो। अच्छा, मैंने लाइफ में ना जब भी कुछ सुखाने के लिए रखा है ना, बिलीव मी, बारिशें हो जाती हैं, तूफ़ान आ जाते हैं, पता नहीं क्या क्या हो जाता है। खैर, लेकिन ये मेरी मॉम ने हमारे लिए जो है तो इसको रखा था छत पे ड्राई होने के लिए, मतलब धूप में ये खुश्क हो गए थे। तो ये मैं आपको बता रही हूँ, तो मैंने चार्ट बताई है और इसमें इंग्रेडिएंट्स क्या हैं क्या नहीं है, ये कंपलसरी नहीं होता। आप फ्रूट चाट दो, उससे भी बना सकते हो, और आप जितने सारी दुनिया के सारे फ्रूट्स बीच में ऐड कर दो, उससे भी आप बना सकते हो, ये आप पे डिपेंड करता है। लेकिन अगर आपको खांसी की शिकायत है तो उसके लिए मैं आपको बता रही थी कि आप इन सबसे इसका प्रॉपर, इस कावे का जो एक वो है कि भाई इसमें अनार मस्ट होना चाहिए, अनार के छिलके, उसको आपने क्या करना है, धूप में रख दिया। अब जी, उसको धूप में रख के आप आराम से अपनी दुनिया में बिज़ी हो जाओ। 10 से 15 दिन के लिए आप बिल्कुल भूल जाओ कि मैंने भाई ऊपर छत पे कोई चीज़ रखी है। लेकिन भूलने का ये मतलब नहीं, मेरी तरह नहीं भूलना कि उस पर बारिश नहीं होनी चाहिए। अगर बारिश वगैरह का मौसम है तो आप उसको जो है तो छुपा के कहीं रख दो। और अब मुझे ज़ाहिरी बात है कोई और काम नहीं मिल रहा था, तो आई स्टार्ट प्लेइंग विद फ्रूट चाट तो मैं फ्रूट चाट के साथ जो है खेलना शुरू कर दिया था। चले, कोई बात नहीं है, ये भी होता है, कभी कभार ऐसे काम भी करने चाहिए। अच्छा जी, तो अब हमारे छिलके सूख गए। देखें आप ज़रा इसकी आवाज़ सुने। ये एक हाथ से ना बड़ी मुश्किल से टूट रहे थे, लेकिन ये बहुत मेरा दिल कर रहा था कि मैं सारे छिलके तोड़ दूं, और मेरी मॉम को इस चीज़ पे वो भी हुआ कि तुम कर क्या रही हो, मतलब वो ऊपर से और छिलके पर लेके आ गई थी कि तुम कावा बना के दो। तो इस चीज़ का खैर, मैं कावा बना के मम्मा को फिर रेगुलरली देती रही हूँ, और इससे अल्हम्दुलिल्लाह काफ़ी फ़र्क पड़ता है। आप इसको ज़रूर ट्राई कीजिएगा। अच्छा, इसके कहवा जो है वो बहुत सिंपल और बहुत ईजी होता है। अच्छा, सुखाने के बाद ना कावा बनाने से पहले आपने इसको प्रॉपर वॉश करना है, जितने आपको चाहिए। आप 2-3 ले लो, बस इतने काफ़ी है, इनको आपने बॉयल करना है। मेरा बस कोई और काम नहीं है, मैं कभी फ्रूट चाट के साथ खेलूँगी, कभी अनार के छिलकों के साथ खेलूँगी। इसकी आवाज़ बहुत अच्छी लग रही है। अच्छा, तो फिर हमने क्या करना है कि इसमें से कुछ टुकड़े ले लेने हैं, और उसको हमने वॉश करना है। और पानी, मतलब मैंने तो पूरे घर के लिए कावा बनाया था, तो आप 2-3 जितने, अगर आप 1 कप बनाना चाहते हो तो आप 3 कप पानी रखो, वो 1 कप ऑटोमेटिकली हो जाएगा। और कहवे की, पेशावरी कहवे की चाय जो है वो आपने लेनी है। जब ये अच्छे तरीके से बॉयल हो जाए तो इसके बीच में आपने क्या करना है, पेशावरी कहवा जो है वो आपने ऐड कर देना है। इसमें और कुछ भी नहीं डालना। आप इसको इतना ज़्यादा वो मत बनाओ। अच्छा, हम चीनी वाला कावा नहीं पीते, हम बीका पीते हैं। आप इसमें चीनी ऐड कर सकते हो, चीनी से कुछ वो मसला नहीं है। तो ये हमारा जो है वो कहवा रेडी हो गया। अच्छा, बाज़ लोग जो है वो ज़रा ज़्यादा गर्म होते हैं, बीपी या उसका मसला होता है, तो वो बीच में सौंफ ऐड कर सकते हैं। सौंफ इसमें ऑप्शनल है। तो ये कावा रेडी हो गया। इसको आप जो हो, जिसको भी बच्चे को खांसी हो रही है, चीनी ऐड करके, बीच में चीनी के बजाय अगर आप शहद ऐड कर लो तो वो ज़्यादा बेहतर होगा। वो दे के और उसको सुला दो, मतलब उसके बाद उसको पानी वगैरह नहीं पीना, रात को बना के दे दो, सुबह इंशाल्लाह बेस्ट होगा। अच्छा जी, तो अब मैं आई थी अपने रूम में, और मेरा ड्राइंग बोर्ड जो कि मेरी जान है, जो कि जिसके बगैर मेरा हर काम इनकम्प्लीट होता है। तो आप कहोगे इतना छोटा कावा, वो भी पिशोरी ने बड़ा गुजारा किया। इंशाल्लाह आएंगे एक न्यू वीडियो के साथ, और फिर आपको और कुछ दिखाएंगे। प्लीज़ मेरा चैनल सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। थैंक यू सो मच। अल्लाह हाफिज़।